आजकल एक गाना बड़ा वायरल हो रहा है, कबूतर मरे गुलेल ते कदे बाज नहीं मरते। मेरे भाई कबूतर नस्ली होना चाहिए, जिस हाइट पे जाके उड़ता है ना, गुलेल तो क्या 315 की गोली भी नहीं छू पाएगी। और रही बात बैठे हुए को धोखे से मारने की, फिर तो भाई बेशक से चाहे शेर मार लो। नहीं 5 साल वास्तव देखी है, सानू ना दस डंडा किमें है डुकी दा।